आओ जिसने बनाया है। गुनाह करके कहाँ छिपाओगे, ये जमीन और आसमान सब उसका ही है। खुदगर्जी की बस्ती में मदद भी एक गुनाह है। जिसे तैरना सिखाओ वही डुबाने को तैयार है। जिंदगी है साहब, परेशान तो करेगी ही। माँ थोड़ी है जो सब कुछ आसान कर देगी। हमेशा अपने कर्म अच्छे रखिए तो आपका कोई कुछ नहीं बिगड़ सकता। कुछ मिलने पर अहंकार मत करना, क्योंकि देने वाला और छीनने वाला एक ही है। सब लोग यही बोलते हैं कि दुनिया मतलबी है, ये कोई नहीं बोलता कि मैं भी मतलबी हूं। बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता दोस्तों। कुदरत चिड़िया को खाना जरूर देता है, लेकिन घोंसले में नहीं। मेहनत एक ऐसी चाबी है जो कामयाबी के दरवाजों को खोल देती है। दुनिया की सबसे अच्छी किताब आप है।